मुर्गी को। हाँ पकड़ो जरा। बिल्ली आगे जाए पैर के नीचे। डबल खाना गौरमें हो जाएगा। बिल्ली क्या हुआ है? फोन हेलो, हाँ बसे में, अभी भी बसे में। फौजी आ रहा है। अच्छा चलो, मैं ना बिल्ली को ज़िबा करने वाला हूँ लंबी छुरी से। देख आवाज कैसी आ रही है। अम्मी बुढ़ी हो गई, तुम्हारी सलाइयां लगा लेती है। अभी भी 7 डब्बा है, कोई मसला नहीं। मैं तुम्हें अपनी छुरी देता हूँ डब्बे में से। यार आदि, ठीक हो? हाँ बोलो। आज अपन में सीएनजी खुली है। अबे डायनासोर! फिर मैं गन निकाल दो। नहीं नहीं, इसको भी डालेंगे। डायनासोर डालेंगे। हाँ, उसमें बिल्ली का तड़का लगाएंगे। पहले इसको गन से मार लेते। ठीक है। ये देखो। आदि की गोली थी। तेल लगा था, गोली फिसल गई। एक और गोली डाल दूं मैं। इस्तेमाल नहीं करनी। देखो इस तरह करते हैं। डिले के साथ है। भाई भी इसमें मेरा छोटा आराम से बैठो अंदर। पागल लड़का। इसको मैं 3 दफा खप करूंगा ना, बाहर आ जाएगा। अच्छा हाँ। इसको भी खांसी है। इसे लग गई होगी। क्या करे, मालिक चल रहा है। अकबर गोली चला के डायनासोर को मारो। चलो तो नहीं आ रहा। डायनासोर डायनासोर की हवा निकल गई। मैं डायनासोर हूँ। हमारी छोटी बहन है ये। आ जाओ। वहाँ सच्ची मेरी बच्ची। क्या नाम है आपको? कोई नहीं, इसने इनविजिबिलिटी ऑन की हुई है। खैर, अब बिल्ली खा लेते हैं। हाँ, बिल्ली और खा। मुर्गी भी। ये बिल्ली को बुरा लगा पीछे। नहीं ज्यादा नहीं मारेगा, ज्यादा नहीं मारेगा। मुर्गी का मैं गला दबा रहा हूँ। हाँ दबा। क्या है, साइलेंट में सबको खांसी लगी है। तो मैं ऐसा करूँ, जाके वो क्या होता है, कॉफ सिरप है ना, बोल रहा हूँ जरा। एक मिनट। ये पुराना है, खुलने पे थोड़ा मुसीबत होगी, लेकिन मैं ट्राई करता हूँ। टूट गया। बेटा घर को यहाँ साइड से टूट रही है। गला ऐसे मुर्गी को कॉफ सिरप पीने की प्रैक्टिस है। और ऊपर से पिला रहा हूँ, नीचे से छोड़े जा रही है।